अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। होपफुली सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक। तो इस बढ़ती हुई गर्मी ने ना थोड़ा सा तंग करके रखा हुआ है कि कोई भी काम जो है वो करने को दिल नहीं करता। लेकिन भई आज मैंने सोचा, काफ़ी दिनों से ये सोचे जा रही थी कि भई ईद भी नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह इंशाल्लाह ताला आ रही है, तो थोड़ी इसी तरह घर की क्लीनिंग भी कर लें और किचन की स्पेशल क्लीनिंग कर लें। घर तो वैसे साफ़ होता है, लेकिन आपको पता ही है कि डस्टिंग वगैरह ये वो, फिर थोड़ी सी डीप क्लीनिंग तो थोड़ी बहुत चलती रहती है, बहुत ज़्यादा नहीं तो। लेकिन सबसे पहले जो काम आता है फ्रिज का। तो फ्रिज का इतना बुरा हाल हुआ हुआ था, इतना बुरा हाल हुआ हुआ था ना, क्योंकि एक तो मैंने इसको फुल स्पीड पे रखा हुआ है, क्योंकि ऊपर वाली पोर्शन में बहुत गर्मी होती है, और फिर होता है कि हर चीज़ जो है ना मैंने इसमें धंसाई हुई होती है, जिसकी वजह से फिर खदशा होता है कि भाई ख़राब ना हो जाए। तो यहाँ पर ना आप लोगों के साथ मैं पहले भी शेयर कर चुकी हूँ कि नमक अगर हम लोग स्प्रिंकल करें और उसकी वजह से फिर उसकी वजह से भी मेल्ट जल्दी बर्फ़ होना शुरू हो जाती है। लेकिन आज मैं आपको एक नया तरीका बताऊँगी। आज मैंने ना हेयर ड्रायर जो होती है ना, हर घर में तकरीबन होता है, और इसकी मदद से आज ना इसकी गर्म एयर की वजह से जो है ना इतनी जल्दी, यकीन करें कि बर्फ़ मेल्ट हो रही थी। एक दिन मैंने सुना था अपनी सिस्टर को, वरना मैं हमेशा नमक वाला तरीका और उसके अलावा जो है ना गर्म पानी करके और शावर में डाल के, बोतल में कोई भी स्प्रे बोतल जो भी डाल के उसमें स्प्रे करती हूँ और वो मेल्ट हो जाती है बर्फ़। लेकिन यकीन करें, ये हेयर ड्रायर वाला जो काम है ना, ये तो उससे भी जो है ना बेस्ट है। तो एक दिन मैंने अपनी सिस्टर को सुना था, वो भी इसी तरह से कर रही थी। मैंने सोचा कि आज वो कह रहे थे तुम ज़रूर ट्राई करना कभी, तो मैंने सोचा कि आज क्यों ना मैं ट्राई करूँ। तो मैंने निकाल लिया हेयर ड्रायर और उसी की मदद से इस तरह से करें तो यकीन करें कि मिनटों में जो है ना बर्फ़, जितनी मर्ज़ी पहाड़ बने हो ना हमारी फ्रीज़र में, और मिनटों में जो है ना वो मेल्ट होना शुरू हो जाती है। और इतनी गंदी हुई हुई थी फ्रीज़र जो था, और आज मिनटों में जो है वो साफ़ हो गया। और बाकी जो फ्रिज वाला एरिया है वो तो मैं डेली तकरीबन साफ़ करती रहती हूँ, उसकी जालियाँ तो मुझे प्रॉपर सारा, फ्रिज में से कुछ नहीं निकाला, फ्रीज़र वाली सारी चीज़ें निकाली हुई थी। पहले नाश्ता वाश्ता बनाया सबको करवा के, उसके बाद साथ ही मैंने नाश्ता अपना नहीं किया, अपना बना के ज़रूर रख लिया था। लेकिन मैंने सोचा कि भई आज मैं ये वाले काम कर लूँ, उससे पहले कि ये रहते रहते रह जाए। तो खैर हमने सोचा कि भई क्लीनिंग जो है हम ईद की स्टार्ट कर लें। ऑयल वाली बोटल्स वाली ट्रे इतनी गंदी हुई थी, क्योंकि काफ़ी देर से इसको मैं देख नहीं पा रही थी अपने पूरे किचन को, अपने घर की तरफ। और आज सोचा मैंने ये इतनी ज़्यादा ग्रीसी हुई थी, तो आज मैंने रात की ग्रोसरी की हुई थी, और मैंने ऑयल की वैसे नहीं डालना था इन बोटल्स के अंदर। मैंने सोचा पहले इनको अच्छी तरह से वॉश करूँ गर्म पानी के साथ, और थोड़ा सा जो है ना डिश वॉश लिक्विड मैंने डाल दिया। उसके बाद फिर स्पंज की मदद से इनको साफ़ करके अच्छी तरह से, और फिर ड्राई कपड़े के साथ बाद में ना पानी इनका ड्राई करके खुश्क जब बोटल्स हो गई, उसके बाद इनको मैं रिफ़िल करके दोबारा रखूँगी। और मैंने सोचा कि ये करूँ। अब स्पाइस जार वाले जो है ना, काफ़ी स्पाइस जार जो है वो भी मसाले डालने वाले हैं जार में, लेकिन वो अभी मैंने जार बहुत गंदे हैं, वो करूँगी सफाई उसकी कल करूँगी। अब ये आज मैं ये वाला काम कर रही हूँ। उसके बाद अलावा जो वाटर बॉटल्स है ना, उन सबको अच्छी तरह से ब्रश के साथ ना डिश वॉश लिक्विड डाल के, और अच्छी तरह से मैंने ब्रश की मदद से अंदर से बाहर से सारे उनको अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है, वॉश कर लिया। वैसे तो डेली उनको मैं वॉश करती हूँ, सिंपल जो भी साबुन होता है ना बर्तन वॉश करने वाला, और उसके साथ ही मैं करती हूँ स्पंज के साथ हल्का फुल्का सा। लेकिन हफ्ते में एक दफ़ा ना ब्रश की मदद से अंदर से इनको अच्छी तरह से करती हूँ। फिर ना पानी की और बोतल में से अजीब सी जो स्मेल आती है कभी भी नहीं आती, चाहे आपकी पुरानी बोटल्स होंगी, न्यू बोटल्स होंगी, आपकी बड़ी अच्छी तरह से रहेंगी, वरना अजीब सी स्मेल आना शुरू हो जाती है कि ना तो बड़े क्या बच्चे भी बल्कि पानी पीना फिर पसंद नहीं करते। तो यहाँ पर ये साथ-साथ काम चल रहा था, बाकी तो डेली जो एज़ यूजुअल सफाई होती है घर की वो तो होनी ही होनी थी। और आज ये छोटे-छोटे जो काम करने वाले थे ना, इनको मैं करूँगी। अब ये ऑयल की बोतल्स हो गई साफ़, एक में जो है ना ऑलिव ऑयल होता है, और एक में पराठे वगैरह बनाने के लिए डाल के रखा हुआ होता है ऑयल, और दूसरा कुकिंग ऑयल होता है खाना-वाना बनाने के लिए। तो बोतल्स का काम हो गया साफ़-सुथरा। अच्छा जी, एक मैं छोटी-सी टिप आपको दूँगी कि हमेशा कुछ बहनें शिकायत करती हैं, जब चिकन डालते हैं हम किसी अपने बर्तन में चिकन बनाते हुए या पकाते हुए, तो गरम-गरम ऑयल में कभी भी चिकन ना डालें, वो इसीलिए चिपकना शुरू हो जाता है बर्तन के साथ, और फिर उसकी छींटें जो हैं वो ज़्यादा चिकन फट के, और छींटें जो है वो बर्तन से बाहर गिर रही होती हैं। हमेशा जब भी आपने चिकन को इस तरह से फ्राई करना है या भूनना है, कुछ भी करना है ना फ्राई करते हुए, हमेशा ऑयल के साथ ही आपने चिकन में, यानी कि ठंडे ऑयल में ही चिकन को डालें, और आपका कभी भी जो है ना बाद में छींटें नहीं उड़ेंगी इसकी, और कभी भी आपकी जो चिकन है ना वो बर्तन के साथ नहीं चिपकेगी। छोटे-छोटे अगर खाना बना लिया तो उसको फ्रिज में रखें, छोटे-छोटे बर्तनों में डाल के, क्योंकि आजकल फ्रिज में हमारे
हमारी ज़्यादा यूज़ हो रही होती है, स्पेस भी कम लेते हैं छोटे बर्तन, तो बड़े पतीले रखने की बजाय अब यहाँ पर दूध ठंडा हो गया था, मैंने छोटे इसमें पतीली में डाल के तो ये रख दिया, बड़ी को वॉश करके रख लूँगी। धनिया अगर आपके घर में आ गया, डेली तो नहीं हम लोग सब्ज़ी इस तरह से मंगवा सकते, पास दुकानें भी कई घरों में नहीं होती, तो अगर धनिया ज़्यादा आ जाए तो थोड़ा सा आपने जो यूज़ करना है उसको निकाल लें। बाकी आपने क्या करना है, धोए बिना ही ना इस तरह से टिश्यू के साथ रैप करके किसी भी बर्तन में रख लें और बंद ये कंटेनर में रख लें अच्छी तरह से बंद करके, या फिर जिप लॉक बैग में रख लें। फ्रिज में रखेंगे ना काफ़ी दिन ये आपका फ्रेश रहेगा और काफ़ी दिन आप इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा आजकल गर्मी इतनी तेज़ पड़ रही है, कुछ खाने को भी दिल नहीं कर रहा होता, तो बेहतर है कि आप ना बाज़ारी मसाले आजकल यूज़ पैकिंग वाले जो हैं वो मत करें। चाहे आपने मीट वैरायटी बनानी है, चिकन मीट बीफ वगैरह जो भी बनाना है आपने, लेकिन उसको कोशिश करें कि अपने घर के मसाले, नमक मिर्चें, बल्कि हरी मिर्ची ग्राइंड करके रख लें आजकल गर्मियों में, उसका ज़्यादा सब्ज़ी में यूज़ किया करें, उसका सालन में ज़्यादा यूज़ किया करें, वो बहुत अच्छी होती है। उसकी वजह से ना गर्मी की वजह से ज़्यादा स्पाइसी खाने खाने को भी दिल नहीं करता, फिर स्टमक भी डिस्टर्ब होता है और मसले मसाइल जो वो अलग से हो जाते हैं। एक और छोटी सी टिप अपनी बहनों को लास्ट में देती हूँ कि आटा जो है ना, अगर आप आजकल ठंडे पानी से वॉश इसको गूंदेंगी ना, तो आटा आपका काफ़ी देर तक रहेगा सही, क्योंकि आजकल आटा बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। आपने गर्म पानी से नहीं, जो कि टंकी का ताज़ा भी होता है ना, वो भी नहीं, आपने फ्रिज से इस तरह से बोतल निकाली, नॉर्मल ठंडा, बहुत ज़्यादा चिल वाटर भी ना हो, इस तरह से। एक तो मैं फ़िल्टर वाले पानी से हमेशा आटा गूंदती हूँ, और दूसरा ये है कि इस तरह से गर्मी ज़्यादा में ठंडे पानी से आप आटा गूंदेंगे तो आपका जो है ना 7 घंटे चलना है आटा, वो आपका 10 से 12 घंटे इजीली चल जाएगा। तो इस तरह से ये टिप भी आपको हमें काम आएगी इंशाल्लाह ताला ज़रूर। और होपफुली आपको आज की ये छोटी छोटी टिप्स, छोटा सा क्लीनिंग व्लॉग जो है वो पसंद आया होगा। और बाकी अभी मैंने क्लीनिंग करनी है स्टार्ट, तो आज इतना ही काफ़ी है। क्योंकि बाकी सारे जो घर के काम है ना वो भी तो करने हैं, तो उसके बाद ये है कि हेल्पर के साथ अब बाकी सारे काम देख लूँगी। फिर दोपहर का हमारी सर पे ख़त्म होने वाली है, और फिर शाम के काम इसी तरह से। तो दुआओं में याद रखिएगा इंशाल्लाह ताला। फिर आगे मैं आप लोगों के साथ दूसरी टिप्स जो हैं वो ज़रूर शेयर करूँगी। जो नए लोग से उनसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।